हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ मानिक मंडल। मैं लैपटॉप, डेस्कटॉप एंड फ़ोन का टेक्नीशियन। मैं हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर का काम करता हूँ। लैपटॉप और डेस्कटॉप का बोर्ड का रिपेयरिंग करना चाहता है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा कांटेक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन में है। तो फ्रेंड, आज मेरे पास एक लैपटॉप आया है सर्विसिंग के लिए। ये प्रॉब्लम है इस लैपटॉप में, कुछ टाइम चलने के बाद बंद हो जाता है और जिस टाइम ओपन होता है बहुत स्लो में ओपन होता है एंड बहुत स्लो काम करता है। तो ये देखिए जो मॉडल नंबर है लैपटॉप का, डेल इसको कंपनी है इनस्पिरन 3000 सीरीज़ का है और ये इंटेल कोर i3 का बोर्ड है। तो देखिए, मैं थोड़ी सी ओपन करके दिखाता हूँ। देखिए, ये ओपन हो गया। कुछ टाइम पहले ये ओपन हुआ था लेकिन अभी फिर बंद हो गए। देखिए, हम ये है पुश करता हूँ लेकिन फिर ऑन नहीं होता है। ये देखिए, हम प्रेस करा था लेकिन फिर भी लैपटॉप ऑन नहीं हो रही है। तो इसको कैसे डिसअसेंबल करता है हम देखा। तो फर्स्ट टाइम ये देखिए, ये बैटरी है। लैपटॉप का जो एक कीबोर्ड है ये कैसे ओपन करता है ये देखिए। 1 2 3 4 5 ये लॉक है। हम थोड़ी एक साइड से थोड़ी सी ऐसे प्रेशर करके ऐसे उठा, उसके बाद में ये देखिए ओपन हो गया। उसके बाद में ये है इसको एक साइड में ये देखिए 1 2 3 ये स्क्रू है, इसको ओपन करना है। ये सीडी का ही है। इसको ओपन करने के लिए थोड़ी सी इधर भी प्रेस करके ऐसे आ गया। उसके बाद में ये देखिए आराम से। फिर ये देखिए 1 2 3 ये स्क्रू है, इसको ओपन करना है। ज़्यादा प्रेशर मत करिए, ये आराम से उठता है। थोड़ा ऐसे करिए। ये देखिए ओपन हो गया। देखिए कितना डस्ट है इधर, बहुत डस्ट है। ये एक साइड में रखता हूँ। ये देखिए बोर्ड है। फर्स्ट टाइम पे हम लोगों को पूरा अच्छा से क्लीन करना है बोर्ड। और ये इतना छोटा छोटा कंपोनेंट है तो हम लोगों को एकदम पूरा अच्छे से क्लीन करना है।
कुछ टाइम चलने के बाद बंद हो रहा है, इसलिए हो सकता है सीपीयू का जो है वो पेस्ट बहुत कम हो गया, इसलिए हो सकता है। तो फर्स्ट टाइम हमको सीपीयू ओपन करने देखना है, जो इसके अंदर जो थर्मल पेस्ट लगाता है वो है ना नहीं है, तो हम ऐसे ओपन करते हैं। ये देखिए ये जो पेस्ट था वो पूरा सूख गया, इसलिए ये थोड़ी टाइम चलने के बाद बंद होता है। तो हम एक बार क्लीन करके अच्छे से इसको पेस्ट, अब इसके बाद देखिए ये फंक्शन कितना बेस्ट है। तो हम अभी थोड़ी टाइम पहले फैन को डिसअसेंबल करा था, इसलिए जो इतना गंदी था इसका अंदर में, तो क्लीन कर दे दीजिए, अच्छे से क्लीन कर लिया। अभी फर्स्ट टाइम ये लगाते हैं। इसमें थर्मल पेस्ट लगा दिया, और ये जो है ना इसमें थर्मल पेस्ट नहीं लगाना है, इसलिए आप देखिए ये ओनली ये कवर करता है, लेकिन ये इसको है आप देखिए हम ऐसे से बटन करेंगे। ऑन हो गया, तो अभी थोड़ी टाइम हमको देखना है बंद होता है या नहीं होता है, फिर इसके बाद में हम असेंबली करूँगा। अभी थोड़ा ऐसे बैठा दिया जैसे चेकिंग के लिए, थोड़ी टाइम देखता हूँ। ये देखिए सारा वो काम कर रही है, ऐसा कोई नहीं थोड़ी। तो फ्रेंड देखिए ये इसको सोल्यूशन हो गया। ओनली हम वो ऑन जो पीसी है, वन पीसी के ऊपर जो थर्मल पेस्ट था वो काफ़ी हीट होने के लिए पूरा सूख गया, ऐसे रिमूव हो गया बहुत दिन चलने के बाद, इसलिए वो प्रॉब्लम आया था। थोड़ी टाइम चलने के बाद बंद हुआ था। फिर मैं जिस टाइम पे वो थर्मल पेस्ट चेंज करके न्यू थर्मल पेस्ट लगा दिया, तो उसके बाद में प्रॉब्लम सोल्यूशन हो गया। तो फ्रेंड मेरे वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक, कमेंट एंड सब्सक्राइब करते हैं हमारे के लिए।